Hello everyone. I have got the proud privilege of having Dr. Arshad Khan with me, who has passed the December 2021 FMG examination. My heartiest congratulations to you, Arshad, and to your family members. And I'm sure your family will be proud of you, and all faculty members are proud of your success. And believe me, this is the thing which we all work for. When I get a message from anyone that Rajiv, I passed, these three words are the prime things. And thank you, Arshad, for giving me that, you know, pleasure, that happiness. So once again, congratulations to you, Arshad. Thank you so much. Thank you so much. Arshad, we'll be having few queries. Like, can you describe your journey of, you know, like FMG, like the how you started your journey as an FMG, which college you studied? And how did you finally started preparing for your FMD examination? Sure. First of all, sir, Alhamdulillah, I have done it. So that for that, sir, I started this journey in 2015, sir. I went in Osh State Medical University, Kyrgyzstan, sir. And first 3 years were like, okay in the university, sir, because we was having the 6 year courses, sir. So फिर उसके बाद जो सर 3 years आए थे उसमें mix-up चलता रहा. And from the fourth year, I मतलब ये था कि मैं seriously फिर उस चीज को कर रहा था कि now I have to do the FMGE, sir. So as a FMGE student, sir, there was some good and some bad for us. College से कभी कभी feel आता था कि no, we can do it. And sometimes जब result declare होता था हमारे seniors का, sir, तो बहुत डर भी लगता था कि no, there is something जो शायद नहीं हो सकता है. First एक attempt में तो नहीं हो पाएगा कभी. तो ऐसी feelings भी आती है, because ये सब common feelings है जो हर किसी को आती है. अब मैं पास हो गया तो मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि आई हैव नेवर थॉट अबाउट दिस, बट या ये भी आता था और ये भी आता था कि नहीं यार कर सकते हैं. सो लाइक दैट, देन आई डन इट इन द फोर्थ ईयर सम सब्जेक्ट्स, देन फिफ्थ ईयर एंड सिक्स्थ ईयर. सर इन द सिक्स्थ ईयर वी गॉट सम यू नो डिस्टर्बेंसेस लाइक कोविड एंड ऑल इन हाफ ऑफ द फिफ्थ ईयर एंड देन द फुल सिक्स्थ ईयर, सर. सो कभी इंडिया में कभी वहां, ऐसा कुछ टाइम यहाँ पे हो रहा है, फिर वहां से आपको यू नो वी गॉट अ कॉल फ्रॉम कॉलेज दैट यू हैव टू कम एंड गिव योर एग्जाम्स. सो फिर वहां पे जाना पड़ा, सर. तो उसकी वजह से थोड़ा डिस्टर्बेंस आया पढ़ाई में, सर. देन आई जस्ट स्टार्टेड अगेन इन सितंबर, सर. सो उस टाइम से सितंबर 20 सितंबर 2021 यू स्टार्टेड 21, या अगेन 21. ओह वाओ. देन आई एम सॉरी इंटरप्टिंग यू, बट यू नो व्हाट, दिस इज वन थिंग व्हिच अर्शद इज टेलिंग पीपल हु हैव पास्ड द एग्जाम इन दिस पर्टिकुलर यू नो स्पैन ऑफ यू नो टू दीस टू इयर्स हैव बीन वेरी वेरी चैलेंजिंग. नॉट जस्ट द एग्जाम, but the COVID-19 has created a very different kind of challenge for the faculties, for the students, for the families, for the institutions, everyone. And people who have been able to really maintain the sanity, jinhone apne dimag ko control mein rakhte hue is sari problems ke bawajood exam clear kiya hai, hats off to them, honestly. Because aise challenging situation mein jab kuch bhi predictable nahi hota, you understand, kuch bhi predictable nahi hai to bhi hum karke dikhate hain, to bahut hi ek achievement wali feeling hoti hai. Aur uske liye Arshad, believe me, that it means that you guys have the strength to really make it happen, not just in this exam, in the future also, whenever any challenge come, you will be able to really execute all this, you know, strength you have in a proper manner. I hope so. Thank you. Yeah, sure. So Arshad, yes, you started in your fourth year, you mean to say you fourth year started preparing for FMGE, especially. Wow. I was reading for my college exams. That was not like the sequence with the FMGE, but for FMGE, we started in the fourth year, sir. Fourth year, fifth year, and the sixth year. Sixth year was like, okay, in the first half. Then in the second half, we was like, okay, now ab thoda serious ho jata hai. There is a message for all the junior FMGs, I would say, who in the future, after maybe 2 years or down the line, they'll be appearing in the exam. Arshad has a message for you, that please start studying while you are there in your university. Earlier, there used to be a trend that once you come back to India, then join an institute, start studying. Believe me, what Arshad is conveying, because Arshad has, you know, passed the exam in the first go with very good marks, it proves that the early start when you take in fourth year is going to add a lot of, you know, sort of determination within you that you want to make it happen in the first go. And as you know, guys, that, you know, the exam in 2023 would be different from what we have currently. So my humble message to all the FMG juniors who are hearing this interview, that please take one bite out of Arshad's message over here, that start studying while you are there in your university. At least in the middle of the journey, please get serious about it, that okay, I have to target Indian exam, okay?
Yes, sir. Yes, sir, definitely. Thank you, So, sir. Ashok, I have a question for you. You know, Yes, sir. like when you were preparing, were you, you know, feeling that will you be able to make it, or were there any doubts in your mind? Will it happen or not? Sir, I think this is the most common question. Whoever is giving this exam or preparing for this exam, every single day or every, you know, one in a month, we got to this position that yaar ab nahi hoga ke hoga, we don't know. Because in the preparation from the September till the December, sometimes I got this feeling, but yeah, I handle it ke nahi kar lenge yaar, koi nahi. Abhi aayega, aisa lag raha hai ke nahi, nahi ho paayega. Because, you know, some bad stories with the sir, seniors that this person has given already 3 or 4 attempts. यार ऐसा क्या आ रहा है पेपर में कि वो कर ही नहीं पा रहा है. ही इज डूइंग वेरी गुड, ही इज यू नो स्टडीिंग फॉर 8 hours, 10 hours, 12 hours, बट हो नहीं रहा. सो दैट फील यू नो सर रियली डिस्टर्ब अस, एंड नॉट फॉर मी मोर, बट माय फ्रेंड्स. देन आई दे कॉल्ड मी, अर्शद यार क्या होगा. देन आई सेड ओके लेट्स डू इट यार, अभी ऊपर वाले पे छोड़ेंगे ना, कोई नहीं हो जाएगा. सो आई वॉज एक्चुअली प्रिपेयरिंग फॉर माई होम, एंड सम ऑफ माई फ्रेंड वॉज इन द दिल्ली, सो दैट्स व्हाई दे समटाइम्स वी टॉक ऑन दिस पॉइंट. सर यार मुश्किल लग रहा है, सब भूल रहे हैं यार, कुछ याद नहीं रह रहा आपको. इन द लास्ट 15 to 20 days सर, वी वाज लाइक कुछ याद नहीं, अब तो सब खत्म, टोटली ब्लाइंड हो गया सब. देन अर्शद एक बात को बहुत ही अच्छे से बता रहे हैं आप सबके लिए, जो भी एफएमजी अभी देने वाले हैं जून में, कि ये जो फेलियर की फीलिंग है ना, ये साथ साथ चलती है आपकी. देखो आइडियल वर्ल्ड में तो लोग बोलते हैं कि भाई डोंट थिंक दैट यू विल फेल, बट बिलीव मी यू नो वो चीजें एग्जिस्ट नहीं करती हैं. वो मतलब बिल्कुल सर, तो नहीं लगता, मतलब अगर मैं भी कोई एग्जाम दे रहा हूँ तो मुझे भी लगे होगा नहीं होगा. सो दिस इज पार्ट ऑफ प्रिपरेशन. सो कभी आप में से जो लोग सुन रहे हैं इस इंटरव्यू को और प्रिपेयर कर रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए, तो जब भी आपको नेगेटिव लगे ना कि भाई होगा नहीं होगा, तो ये सोचना कि ये एक नेचुरल नॉर्मल फीलिंग है. हर बंदा जो पास हो जाता है और वो भी इससे गुजर के ही पास हुआ है, तो ऐसे डरने वाली बात नहीं है, उसको डील करना है. उस थॉट्स को ज्यादा सोच सोच के और बढ़ाना नहीं, डरावा नहीं बना लेना, किताब लेके पढ़ने बैठ जाना है, और पढ़ते पढ़ते और कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं यार हो जाएगा, है ना. पढ़ाई से ही वो सोल्यूशन निकलता है कि नहीं यार ये भी पढ़ाई वढ़ा कुछ तो आएगा पेपर में, है ना, और वो सबका हो जाता है, हमारा भी हो जाएगा. तो अच्छा कौन से आपके जो सब्जेक्ट थे आपके स्ट्रॉन्ग होल्ड्स थे, मतलब आपको कि मतलब ये सब्जेक्ट मेरे स्ट्रॉन्ग होल्ड्स थे, मतलब आप अभी सामने तो मैं ऐसा बोला, बट ENT वॉज द फर्स्ट वन जहाँ पे मेरे को ये था कि 100% क्वेश्चंस राइट कर, एक भी रॉन्ग नहीं जाना चाहिए इसमें, सब और बिल्कुल नहीं जाएगा ऐसा था. सो एक्चुअली आई वॉज फोकसिंग लाइक दैट कि मुझे सेकंड पेपर के लिए 5 subjects मैंने अलग से करके रखे थे कि इनको तो मुझे 3 times रिवाइज करना ही करना है और इन पे स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए मेरी कमांड. इन दैट आई वॉज डूइंग ENT, ऑप्थेलमोलॉजी एंड PSM, मेडिसिन एंड वन ऑफ दिस सर्जरी सर. सो मुझे ऐसा था कि अगर सेकेंड पेपर में ये अगर हाथ में होंगे ना तो आई कैन क्रैक इट क्वेश्चन. सो फॉर द सेकेंड पेपर एंड इन द फर्स्ट एक्चुअली आई हैव डन ऑल सर सब्जेक्ट सर, मैंने किसी सब्जेक्ट को छोड़ा ही नहीं था, बट ये था कि वी आर नॉट स्ट्रॉन्ग इन एनी सब्जेक्ट सर, एवरी सब्जेक्ट हम नहीं कर सकते सर. देर आर सम सब्जेक्ट्स वेयर आई एम वीक, देर आर सम सब्जेक्ट्स समवन एल्स इज वीक. सो दैट्स लाइक इन द फर्स्ट पेपर आई हैव डन एनाटॉमी, बायोकेम, माइक्रो वॉज लाइक ओके ओके फॉर मी, बट ऐसा था कि ओके अगर इजी क्वेश्चन आएगा तो कर लेंगे, अब बहुत ज्यादा अगर आ गया तो देन पैथो. एंड फार्मा वॉज लाइक nice, but FMT was for me like, you know, bonus marks for me because I have done really well that, because I have done with the two other faculties also. So like I have divided the papers and I have chosen some subjects ke in pe se question sabse zyada aate hain, to I have to do it, inko nahi chhod sakte, baki kuch dekh lenge. Bahut bahut hi valid point hai, jo bhi sun raha hai isme Arshad ki ek baat pe dhyan dein. Arshad ne bola maine koi subject choda nahi hai. हाँ सारे सब्जेक्ट बराबर लेवल पे नहीं तैयार हुए, वो ठीक बात है, क्योंकि एक 4 महीने के टाइम में आप सारे सब्जेक्ट को मास्टर तो नहीं बन सकते, लेकिन सब सब्जेक्ट में कुछ सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं जो आप ज्यादा मतलब अगर आप बहुत डीप नहीं भी जानते हो तो भी उसको क्रैक कर पाते हो, तो वो 2-3 क्वेश्चन क्यों गवाने. फॉर एग्जाम्पल एनेस्थीसिया, डर्मा में, साइकियाट्री में कुछ क्वेश्चन है जो मतलब पूछे जा रहे हैं, पता ही लग जाता है कि थोड़ा पढ़ने से पता लग जाता है. तो अर्शद का एक बड़ा अच्छा मैसेज है कि सब्जेक्ट छोड़ना नहीं है, करने सारे हैं, उनमें से कुछ सब्जेक्ट का मास्टर बन जाना है, अच्छे से रिवीजन करनी है, डीप पढ़ना है, 2-3 रिवीजन करके पेपर में जाना है, तो उनमें आपका मेजर चंक स्कोर हो गया. और जो बेस जो आपके सब्जेक्ट थोड़े थोड़े से वीक थे, रिलेटिवली वीक, जो छोड़े नहीं थे आपने, उनमें जो मोस्ट कॉमनली आस्क क्वेश्चन अगर वो आ जाते हैं तो आप 150 के उस पार हो जाते हो.
Ashad, am I correct? Yes, sir. That's the Yeah, philosophy exactly, of. sir. Actually, sir, like in the anesthesia, I have done just with the rapid revision. So there I have seen a balloon. That was a question on the this classification with the, sir, endoscopy and all. So I have done check. ये तो बहुत most common चीजें पूछ ली. तो मलम पट्टी क्लासिफिकेशन पूछा. तो वो पता होता है कि ये तो पढ़ा था यार. तो ऐसी चीजें होती है जो दिमाग बिल्कुल, में रहती है सर, वो नहीं जाती. तो दैट्स वो अमेजिंग, क्योंकि हम आपने रैपिड में भी कितनी याद अच्छी रहती है. एग्जांपल दी है कि एनेस्थीसिया की एग्जांपल बता रहे हैं. सब सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, पहली बात तो ये. लेकिन अगर मैं एनेस्थीसिया बिल्कुल में, सर, चलो बिल्कुल. टाइम कम है, आप नहीं पूरा पढ़ पाए, आपने मेजर चीजें पढ़ ली उसकी, और लेकिन मलम पट्टी आ गया, तो मतलब पता है कि कॉमनली आस्क क्वेश्चन है, तो उसको उसको क्यों लूज करना. मतलब बिल्कुल आपकी सही बिल्कुल गेम प्लान आई है आपके पास. सर, यही एब्सोल्युटली, मेरा हर सब्जेक्ट को लेके था. यस, वेरी गुड, के वेरी गुड. मोस्ट कॉमन थिंग्स. और यही हर फैकल्टी बताते हैं सर. एक्चुअली आपके भी मैसेजेस में यही था कि मोस्ट कॉमन पता होना चाहिए. रेयर अगर नहीं भी आता तो कोई इशू नहीं. मोस्ट कॉमन चीजें तो पता बिल्कुल होनी चाहिए एक्चुअल में. तो उसी हिसाब से मैं वो चलता रहा बस लेके, उसी हिसाब से जी सर. जी यस सर. आपका मिस के साथ एसोसिएशन कैसा रहा? हाउ वुड यू रियली यू नो डिस्क्राइब योर एक्सपीरियंस विद दिस? एक्चुअली सर, आई स्टार्टेड विद द टेलीग्राम ग्रुप सर. आई हैव जॉइंड द मिस टेलीग्राम ग्रुप. देन आई वाज डूइंग डेली क्यू बैंक्स एंड देन योर मैसेज विद द ऑडियो एंड समटाइम विद द वीडियो. सो ऐसे ऐसे करते करते मेरे को हुआ कि यार ईएनटी करनी, बिकॉज देयर वाज अ नेम राजीव धवन ईएनटी एंड आई हैव हर्ड अबाउट दैट फ्रॉम माय सीनियर्स. सो आई वाज थिंकिंग लाइक अभी यार फिर से रिपीट ईएनटी करें कि नहीं करें, करें कि नहीं करें. देन आई टुक दिस डिसीजन कि यार करते हैं फिर से, कोई नहीं. सो आई वेंट देयर एंड आई मैसेज यू एंड योर टीम दैट आई वॉन्ट ईएनटी ऐप. सो आई स्टार्टेड विद दैट एंड आई वॉज डूइंग माई क्यू बैंक फ्रॉम डेली दैट क्वेश्चन फ्रॉम 20 to 50 क्वेश्चन फ्रॉम द टेलीग्राम ग्रुप. सो देर वॉज सम डिस्कशन अबाउट दैट. देर वॉज एक्सप्लेनेशन फॉर द क्वेश्चन जहाँ पे मेरे को समझ में नहीं आता था कि ये आंसर यहाँ पे ये क्यों आया. तो आई वॉज जस्ट लाइक कि चलो यहाँ पे वीडियो जाके देख लेते हैं यूट्यूब पे. सो आई वॉज फॉलोइंग मिस्ड फ्रॉम द टेलीग्राम ग्रुप एंड योर ऐप एंड सम ऑफ माई फ्रेंड हैज टुक द सर्जरी फैकल्टी फॉर योर मिस. सो इस तरह से सर मिस्ट के साथ हमारा रिलेशन बन गया सर. ये वेरी अच्छा है नाइस, उस हिसाब से. जी सर, वेरी जी नाइस, वेरी नाइस. सो मिस टेलीग्राम ग्रुप आई वुड से हैज बीन रियली वेरी एक्टिव एज फार एज दी या सर. क्वेश्चंस आर कंसर्न, एंड यू नो लॉट ऑफ फैकल्टीज कीप पुटिंग क्वेश्चंस ओवर देयर सो दैट यू आर या रिमाइंडेड सर, ऑफ दोस क्वेश्चन अगेन एंड अगेन. What type of question are coming and how to tackle them also. And thanks for appreciating that. That's a team effort of everyone. And यस सर, एक्जेक्टली. how do you know describe that? How the app recorded lectures, like you say, surgery and ENT. सर, या सर, एक्चुअली सर, ईएनटी आई हैव डन इट फॉर माई सेल्फ ऑल्सो एंड माई फ्रेंड्स ऑल्सो आई हैव डन इट. बट सर्जरी तो उन्होंने किया था सर. बट फॉर ईएनटी आई कैन से दैट कि सर अमेजिंग था वो एक्सपीरियंस सर. आई कैन मैं बता ही नहीं सकता. आई डोंट हैव वर्ड्स इवन के वो कैसा लगा मुझे. मतलब मुझे पहले, मैं कह रहा हूँ सर आपको कि मुझे सब्जेक्ट खत्म करने का जो हल्का सा बुरा लगता है ना, वो मुझे आपके ईएनटी ऐप में लगा सर. यार ये खत्म क्यों हो गया, अभी तो थोड़ा और चलता, कुछ और पढ़ते हैं. मैंने कहा सर से, तो उस टाइप की फील मुझे किसी ऐप में नहीं आई सर. एक्चुअली सबको यही होता है ना कि चलो हाश खत्म हुआ यार, वो नहीं हुआ मुझे. तो रियली नाइस सर, रिकॉर्डेड थैंक क्वालिटी, ऑडियो वीडियोस एवरीथिंग इज ओके. एंड सम सर, सारे जितनी भी वीडियोस हैं आपकी वो मोस्ट हाई यील्ड पॉइंट्स थे सर. कि ये याद रख लो बस. एंड की पॉइंट्स सर एंड एवरी क्वेश्चन एवरी केस के आपको ये पकड़ना है और मार्क कर देना है बस. तो वही चीजें चल रही थी दिमाग में सर. कभी पूरा क्वेश्चन, मैंने एग्जाम में भी ऐसा ही किया. आई हैव नॉट रीड फुल क्वेश्चन सर. कि अच्छा ठीक है, ऑप्शन ये आए हैं, ठीक है देख लेता हूँ ऊपर कौन सा मैच हो रहा है. सो आई हैव डन इन लाइक दिस. सो टाइम भी बच गया और इजिली क्रैक भी हुए क्वेश्चन. और मैं वहां पे कंफ्यूज भी होने हो रहा था कि यार ये चार ऑप्शन में से अब कौन सा लगा. बिकॉज मैं उसी तरह से कर रहा था जैसे आपने बताया कि की पॉइंट क्या क्या बोले हैं उन्होंने, जस्ट टुक इट. सो बहुत ईजी था मेरे लिए सर. Thank you very much एंड रियली for नाइस your एक्सपीरियंस. kind words. I यस must सर, say that. And every faculty member, I would say every team member, they look forward to this kind of input from student side, that are we on the right path or not? Because at the end of यस the day, this material is for the students and it should add value to their preparation. And MIST has tried to create this application in such a way for all the subjects that the content should be high yield and it should be conceptual, it should be focusing on the understanding part. And I'm glad that यस you're able to appreciate that. And I would take just a few minutes more, Arshad. Do you have यस any key points to share with your juniors who are preparing for the upcoming examination, that what point they should keep in mind, that this is your message for them? सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड से दैट के एज अर्ली एज पॉसिबल यू शुड स्टार्ट इट.
because at the last you have to do it. Once you finish your graduation, then you are doing, then that's the calculation which you have to do it, 1 year, 2 year, 3 year, whatever. And then you, if you start early, then it would be very helpful for you. And second thing, to make a chart for that. I have already made this for myself, that I put all the 19 subjects in that chart, and I was like clicking the ticks on that, that MCQ, theory, and the images, sir. So it was like a tracking the, you know, our progress, sir. और ऐसा होता था, जब भी मैं पढ़ने बैठा था तो पहले मैं उसको देखता था सुबह सुबह, तो पता चलता था, मुझे खुशी भी होती थी और डर भी लगता था कि दिस सब्जेक्ट अपना अभी वीक है और ये सब्जेक्ट बहुत अच्छा हो गया, तीन बार इसमें टिक हो चुका है. तो दैट फीलिंग यू शुड डू, एंड यू शुड यू नो सर मॉनिटर योर प्रोग्रेस सर. आई थिंक दे शुड डू दैट. एंड माइक्रो एंड द मैक्रो प्लान्स जो हर कोई सर, हर फैकल्टी बताता है, सीनियर्स भी बताते हैं, तो दैट्स व्हाट रियली वर्क्स फॉर यू. एंड या आई हैव डन दिस ऑल थिंग्स. एंड बस सर, कीप रिवाइजिंग, कीप डूइंग एमसीक्यूज एंड इमेजेस, बिकॉज नाउ डेज वी आर गेटिंग द यू नो पेपर लाइक ऑल मिक्सअप. Images, sometimes we get more images, sometimes we get more, you know, long questions. So we have to, you know, make ourselves for every ready type of questions. So that's why I have done the mixed type of strategies. Okay. Yes. So were you doing questions regularly, you know? Daily, sir. I was doing around 100 to 150 questions daily. And in the last 10 days, I was more focusing on the grand test or and the MCQs more. Then I stopped theory part. Then I was like, okay, let's do more and more questions. And I had done like this. So actually I was monitoring my questions and I was seeing that I am doing wrong questions, which where I am not remembering my theory. So I was going on that theory again. And where I was thinking like, okay, यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि question की language समझ में नहीं आई. For me, that was like, you know, forgetting the theory. Not understanding the question, you know, language. So if someone is having issue with the understanding the question language, then they have to focus more practice about the questions. And if they are forgetting like me the theory, then they have to revise more and more for the theories. So so guys, people preparing for the June exam of 2022, you have a very clear message that do questions every day. Yeah, sir. I know it's tough, but in these 4.5 months or 5 months, you have to stretch yourself, accommodate the questions within the time schedule of notes also, number one. Number two, Ashid is saying that, you know, take an early start. Guys, it's January. Please start studying from now so that you get ample time for revision later on. Because if you get serious about the exam in the month of March, we are left with very less time actually. So let us take an early start. Let us learn from Arshad two things. Take an early start. Let us start preparing from now. January, we are sitting in the first part of January. Let us start from now. Get serious about studies. Do questions every day. And lastly, Arshad, I hope you'd agree with me. Every subject needs three revisions. Three revisions, that is the game changer. And I can absolutely relate to when students say, sir, sab bhool gaya, sir, second revision ke baad jo kuch bhi yaad nahi aa raha, kisi ne question pooch liya, answer hi nahi yaad aa raha. लेकिन धीरे धीरे करते करते जब आप किसी सब्जेक्ट को तीन बार रिवाइज कर लेते हो, उसके क्वेश्चंस कर लेते हो, फिर रेट्रोस्पेक्टिव नोट्स देख लेते हो, तो करते करते कुछ चीजें दिमाग में इम्प्रिंट हो जाती हैं और वो एग्जाम में आप बहुत श्योरली आंसर कर पाते हो. तो जो भी स्टूडेंट इस समय सुन रहा है, मैं अर्शद के थ्रू मैसेज देना चाहता हूं कि रिविजन्स आर द की टू सक्सेस. एक बार पढ़ के समझ लेना आज की डेट में कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि कंटेंट तो हर जगह है बच्चे. हर फैकल्टी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती है कि आपको कंटेंट को प्रॉपरली दिया जाए, किसी भी चाहे रिकॉर्डेड लेक्चर है या ऑनलाइन लाइव है या फेस टू फेस क्लास है. वो तो समझ लेना बहुत बड़ी बात नहीं है. मैं ये नहीं कहता कि बड़ी बात ही, बहुत बड़ी बात नहीं है. फोकस तो क्लास में समझ लोगे, लेकिन वो तो आपका और फैकल्टी का एक टाइम करेक्शन हो गया. उसके बाद जो मेन स्टोरी है वो आपका अपना हार्डवर्क है, आपकी डेडिकेशन है, आपकी कंसिस्टेंसी है, और उससे तीन रिविजन का स्कोप निकल आता है. और वहां से कुदरत चाहे हमें ब्लेस करे तो हम आज जहां अर्शद बैठा हुआ है कल आप बैठे हो. इज दैट नॉट क्लियर? आई वाज लाइक सेम. या सर व्हेन जब आपके इंटरव्यूज सम सीनियर्स के साथ चल रहे थे तो मुझे भी यही फील आ रहा था कि हो सकता है कभी मैं भी ऐसे बैठूंगा. सो उससे और मोटिवेशन मिलती है और पढ़ते हैं अभी. एंड द मोटिवेशन इज कम्स फ्रॉम आवर सेल्फ. कोई मोटिवेट नहीं कर सकता जब तक हम खुद नहीं पढ़ते हैं, और जब तक वही चीज हमको मोटिवेट करती है, यार ये चैप्टर हो गया तो दूसरा भी कर लेंगे. सो This is, you know, छोटी छोटी चीजें बहुत बड़ा मैटर कर जाती है सर लाइफ में. सर ये आपने बहुत अच्छी बात की है सर. मैं इसमें बहुत बड़ा मैं बिलीवर हूँ इस चीज का.
कि हमें कोई मोटिवेट नहीं कर सकता, हम ही अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं। और बिल्कुल सही बोला, और मैं हमेशा स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि जो भी मतलब स्टूडेंट मेरे कनेक्शन में आते हैं कि किसी पे डिपेंडेंट मत हो बच्चे। आप अपने आप इतने FMGs इतने ज्यादा इंटरनली स्ट्रांग लोग होते हैं क्योंकि दुनिया देख रखी होती है, एक फॉरेन कंट्री में रह चुके हैं, फॉरेन लैंड में अपने आप को सर्वाइव करने की कला जानते हैं। तो बल्कि हमें आपसे सीखना चाहिए, आपको तो मतलब वी नीड नॉट रियली यू नो FMGs आर वेरी स्ट्रांग पीपल, आई बिलीव इन दैट एंड आई रिस्पेक्ट देम फॉर दैट। एंड ओनली थिंग इज दैट समटाइम्स यू नो टाइम की शॉर्टेज की वजह से और थोड़ा सा लेट स्टार्ट की वजह से हमारे पास ये इशू आ जाता है कि हम रिवाइज नहीं कर पाते हैं दो तीन बार, तो हमें लगता है पेपर बहुत टफ है। लेकिन आज अर्शद भी यही चीज कह रहा है कि अर्ली स्टार्ट लिया, रिविजन करी, कंसिस्टेंट रहे तो पास हो गए बच्चे। ये रेसिपी ऑफ सक्सेस है, डरना डराना नहीं है, कोई भी सीनियर कुछ भी बोले, अपनी लय में चलते रहना है, पढ़ते रहना है। और आई एम वेरी श्योर अबाउट इट कि मे गॉड ब्लेस अस ऑल, मे एवरीवन पास। आमीन एग्जैक्टली सर। और सर ऐसा भी नहीं होता लाइफ में सर, सब अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं सर। फ्रॉम लोगों की ये कंसर्न बहुत होती है कि लोग क्या कहेंगे, और इस लाइन को मैंने बहुत सही से लिया है, मैंने कभी किसी को नेगेटिवली नहीं लिया सर, नेवर सर। मुझे जो भी चीज आई वो पॉजिटिव ही आई सर, और किसी ने अगर नेगेटिव चीज बोली तो आई स्टॉप एंड आई सेड माय सेल्फ के कोई नहीं भाई, बोल के क्या जवाब देगा तू, कुछ कर जवाब दे देगा अपने आप, तो रिजल्ट सर अपने आप बोलता है सर। तो इसलिए उस टाइम थोड़ा लेना चाहिए पॉजिटिवली। कुछ सीनियर्स अच्छे भी होते हैं सर, कुछ बेचारे उनके साथ बैड एक्सपीरियंस होता है तो वो उसी चीज को बताएंगे, उनकी उसमें कोई गलती भी नहीं है। सो दैट इज व्हाट मेरे साथ सीनियर्स भी, मेरे जूनियर्स भी, और माय जो मेरे खुद के ईयर मेट थे सर, फैमिली ऑल, इट वाज लाइक के हर कोई सपोर्ट कर रहा है। एंड आई वॉज मोर लाइक के यार इनके भरोसे पे खरा उतरना है, इंस्टेड ऑफ दैट के यार इनको दिखाना है। मेरे को ये नहीं था कि जो मेरे अगेंस्ट है उसको करके मैं ये था कि जो मेरे साथ है उसके भरोसे को कायम रखना है। तो ये मुझे बहुत ज्यादा हेल्प करता था इस तरह से और आगे बढ़ने में। रियली दैट्स वेरी गुड पॉजिटिव एटीट्यूड। वी शुड रियली यू नो सॉर्ट ऑफ लुक टुवर्ड्स पीपल हु आर सपोर्टिंग अस, हु आर एनकरेजिंग अस। देयर आर ऑलवेज पीपल बेटा, वी आर आल्सो एवरीबॉडी विद इन यू, लुक विद इन यू आर आल्सो पॉजिटिव एंड यू आर आल्सो नेगेटिव। सर्टेन थिंग्स आर गुड अबाउट यू, सर्टेन थिंग्स आर नॉट बैड गुड अबाउट यू बेटा। Everyone is a combination of positive and negative. And similarly, we have got around us. Certain people are negative with you, certain people are positive with you. That doesn't matter. That doesn't mean that that negative person is a bad person. But let us really, you know, keep focused on our own work, keep doing our work, and may God bless our hard work. That's the way I think we should live our life. So Arshad, once again, best wishes from our side. Whole Miss family, whole Miss team, congratulate you on your success. And we are very happy that we could become part of your journey in some way, in the form of Telegram channel, in the form of application which Mist has developed. Yes. And we are very, very, you know, I would say proud of that, that we could contribute something to your journey towards clearing the FMG examination. And our heartfelt best wishes that may you become a wonderful doctor of your area. You belong to Rajasthan, and Rajasthan definitely needs a lot of doctors, you know it. And may you reach heights over there. And once again, I congratulate you and thank you very much, Arshad. Thank you so much. Thank you very much.